हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड मेरा नेम है आर्ना वर्मा। आज की वीडियो में मैं आपको अपने पैरेट्स को दिखाने जा रही हूँ, तो चलिए दिखाते हैं। फ्रेंड्स, काफ़ी टाइम से मैंने अपने पैरेट्स को नहीं दिखाया था, तो चलिए दिखाते। देखिए, ये मेरे पैरेट्स हैं। मैं अभी सही से आपको दिखाऊंगी। और एक कॉकटेल है, उसमें फिर से एग दिए हैं, तो वो भी मैं दिखाऊंगी आपको। सबसे एक एक बार सबको दिखाऊंगी। मैंने बहुत टाइम से वीडियो नहीं डाली थी, तो मैं अब रेगुलरली वीडियो डालूंगी कि सब कुछ अपडेट दूँगी, तो वो मैं ओके। देखिए, ये देखिए, अभी तो ये लोग बंद है, पहले खुले रहते थे, लेकिन अभी मैंने इनको बंद कर रखा है। देखिए, ये एक है और इसमें 3 हैं, और ये एक है पहाड़ी, वो बड़ा हो गया है। मैंने पहले वीडियो डाली थी जब वो छोटा सा था, अब वो बहुत बड़ा हो गया, हो गया है इसको 8-9 महीने का हो गया है। ये भी बड़ा हो गया है। और अपने कॉकटेल वाले केज में दिखाते हैं। देखिए, इसमें कॉकटेल है, ये कॉकटेल फीमेल है, बाकी बजीज हैं एंड 2 फिंच हैं। और मैं एक दूसरा मेल लाई थी, देखिए वो इधर करे हुए है उसको मुंह, तो ये मेल है दूसरा, ये देखिए। और इसमें एक्स देखिए कितने सारे हैं, टोटल 9 एक्स हैं। मैंने वीडियो नहीं बनाई, मैंने अभी बनाने जा रही हूँ, भी क्लियरली नहीं दिख रहा होगा, तो अभी सही से दिखाते हैं आपको। देखिए, अभी मैंने दिखाती हूँ आपको इसके अंदर। ये देखिए, इसमें टोटल 9 एग्स हैं, और इसमें से जो 4 एग्स हैं वो मुझे लगता है एकदम ख़राब हो गए हैं। उसको मुझे कैंडलिंग भी करनी है, तो मैं आपको दूसरा नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी, उसमें मैं कैंडलिंग करूंगी। देखिए, ये है मेल और ये है फीमेल, बाकी मैंने आपको दिखाई दिया है सबको। और ये देखिए, तो ये आप ये भी देख सकते हैं। तो अभी मुझे कैंडलिंग भी करना है, तो वो मैं नेक्स्ट वीडियो में करूँगी उसको कैंडलिंग। तो अभी मैंने आपको दिखा दिया है, एक डेट दे दिया है। सो देखिए फ्रेंड्स, सो आज के लिए इतना ही। तब तक के लिए बाय बाय। इसे लाइक करेगा, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करिएगा। बाय बाय फ्रेंड्स।